60 करोड़ से अधिक टिकट कैंसिल हुए हैं। इसके अलावा 30 से अधिक ट्रेनों को रद्द करना पड़ा है, जिस कारण रेलवे को पूरा पैसा लौटाना पड़ रहा है। रेलवे के अनुसार एक जनरल बोगी को तैयार करने में लगभग 80 लाख रुपए खर्च होते हैं। वहीं करीब ₹1.25 करोड़ में स्लीपर की एक कोच तैयार होता है। इसके अलावा एसी की एक बोगी को तैयार करने में 1.5 करोड़ से 3 करोड़ रुपए तक का खर्च आता है, जबकि सरकार को एक रेल इंजन तैयार करने में 15 से 20 करोड़ रुपए का खर्च आता है। बिहार पुलिस मुख्यालय द्वारा शनिवार को जारी एक बयान में कहा गया है कि केंद्र सरकार की अग्निपथ